हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल रियल टेक ज्ञान। आज हम आपके लिए कर रहे हैं अमेरिकन टूरिस्टर डफल बैग की अनबॉक्सिंग। इसको हम साइड पर रख देते हैं। ये है मैजेंटा कलर अमेरिकन टूरिस्टर एक्स बैग 55 सेंटीमीटर। कलर इसका काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। आइए देखते हैं इसमें क्या क्या कंटेंट्स है। तो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये अच्छी खासी क्वालिटी का बैग है। काफ़ी कैपेसिटी है इस बैग में। इसकी ज़िप काफ़ी स्मूथ है। ये बीच में इसका बेल्ट पड़ा हुआ है, शोल्डर बेल्ट इसको बोलते हैं। ये शोल्डर बेल्ट इसके साथ में है। इस पे भी ब्रांडिंग लिखा हुआ है। प्लास्टिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ पर भी ज़िप लगा हुआ है। ज़िप में भी जैसा कि आप देख रहे हैं अमेरिकन टूरिस्टर का ब्रांडिंग है। फर्स्ट लुक में तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। कैपेसिटी भी इसकी अच्छी खासी लग रही है। तो गाइस, ये बैग मैंने 2 दिन पहले ऑर्डर किया था, आज मेरे पास पहुंच गया है। आप देखिए, इसमें जिप कंपार्टमेंट बड़ी अच्छी खासी इसकी कैपेसिटी है। काफ़ी लाइट वेट है। मेरे ख्याल में ये 500 ग्राम के अंदर का इसका वेट होगा। 500 सवा 500 ग्राम हो सकता है। तो साथ में फ्लिपकार्ट वालों ने इसका बिल भी भेजा होगा। जी हाँ, ये बिल भेजा है। तो गाइस, ये थी अमेरिकन टूरिस्टर एक्स बैग 55 सेंटीमीटर की अनबॉक्सिंग। आपको अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।